उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल ITM मीडिया 24 को YouTube पर देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। रायबरेली में विकासखंड शिवगढ़ के अंतर्गत रायपुर में हल्की बारिश होने पर मूर्ति माता ग्राम सभा भवानीगढ़ की सड़क जलाशय में तब्दील हो जाती है। सड़क के दोनों तरफ लाखों की कीमत खर्च करके नालियों का निर्माण किया गया, उसके बावजूद भी सड़क का पानी नालियों में नहीं जाता है, जिस वजह से सड़क जलाशय में तब्दील हो जाती है। नालियों का निकास न होने के कारण लाखों की लागत से बनी नालियां केवल दिखावे के लिए बनाई गई हैं।